दोस्तों, सर्दियां अब प्रारंभ हो गई हैं। सर्दियों में सबसे बड़ी आम समस्या है सर्दी, खांसी एवं जुकाम, जिससे हम और आप सभी लोग पीड़ित होते हैं। और हमारे मन में यह सवाल जरूर आता है कि सर्दी, जुकाम, खांसी होने पर क्या खाना चाहिए। इससे पहले हमने सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर क्या नहीं खाना चाहिए एक वीडियो बनाया है, जिसका हमने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप वहां से देख सकते हैं कि सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर क्या नहीं खाना चाहिए। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर क्या खाना चाहिए। इससे पहले आप हमारे मोटिवेशनल के लिए चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम हो तो आप केला, शहद, गुड़, दालचीनी, कच्चा लहसुन, अनानास एवं लौंग का सेवन कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अब विस्तार पूर्वक बताता हूं कि सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर इन फ्रूट्स का सेवन क्यों करना चाहिए। नंबर 1, केला। जब हमें और आपको सर्दी, खांसी, जुकाम होती है तो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग लोग केला खाने से मना करते हैं। उनका मानना होता है कि केला शरीर में कफ को बढ़ाता है, जिससे जुकाम, सर्दी, खांसी जल्दी ठीक नहीं हो पाता। पर अगर मैं आपसे यह कहूं कि केला सर्दी, जुकाम, खांसी होने पर खाना चाहिए तो आपका क्या रिएक्शन होगा, आप हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। क्योंकि केले में भरपूर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है, ये शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है। इसके साथ ही इसमें मौजूद इलेक्ट्रोलाइट मिनरल्स बॉडी के इम्यूनिटी पावर को बढ़ाते हैं, इसलिए सर्दी, जुकाम, खांसी होने पर केले का सेवन करना चाहिए। नंबर 3, शहद। अगर आप सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या से परेशान हैं तो आप शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद को चाय या गर्म पानी में मिलाकर पीने से काफी हद तक खांसी से छुटकारा मिल सकता है। यह आपके गले में जलन एवं सूजन की समस्या को आराम दिलाता है। नंबर 3, गुड़। अगर आप सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या से परेशान हैं तो आप गुड़ को अदरक के साथ गर्म करके खा सकते हैं। यह आपको सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या से आराम दिलाता है। नंबर 4, कच्चा लहसुन। कच्चा लहसुन के कई एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेंट गुण पाए जाते हैं, जो बॉडी के इम्यून सिस्टम को मजबूत करने वाले गुण होते हैं। अगर आप नियमित रूप से कच्चे लहसुन का सेवन करते हैं तो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या नहीं होगी। नंबर 5, अनानास। खांसी से राहत पाने के लिए फलों में अनानास का सेवन बेहतर माना जाता है, क्योंकि अनानास को स्वाभाविक रूप से पाए जाने वाले एंजाइमों का मिश्रण खांसी और बलगम को दबाने का काम करता है। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो इससे जल्द राहत पाने के लिए आप अनानास का सेवन कर सकते हैं। नंबर 6, लौंग। लौंग एक औषधि जड़ी बूटी वाला है, जिसका प्रयोग सर्दियों में खांसी की समस्या को दूर करने में किया जाता है। लौंग में एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो आपके खांसी को राहत दिलाने में मदद करता है। इसके साथ ही आप गर्म पानी का सेवन करें, जो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या से राहत दिलाता है। अगर आप सर्दी, खांसी, जुकाम से राहत पाने के लिए देसी नुस्खों को जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में यस लिखकर कमेंट कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।